ये कलक्षन की बात है, जब आप उदार बनेंगे, बिनम्र बनेंगे, निस साधन हो जाएंगे, साधन की गोपनियता, साधन का धेंडोरा मत पीतो, इसे भगवान की दो माँ बताई गई हैं, एक ने जनम दिया, दूसरी पाल रही है, जिसने जनम दिया, उसके नाम देव की, उसके साधन का पूरे जगत को ग्यान है देवताओं को भान है इश्वर को बोध है कि कितनी बड़ी है वो एक ये शोदा 85 वर्ष तक साधना करती रही ये शोदार उनंग्द इस करते साधना देरकालिक हो निरंतर हो अभिछिन हो अबाद हो निरंतर हो वही तो नदिया सलिला समंदर तक पहुँची है समुद्र तक कौन पहुँची है जो चलती रही इसलिए साधना निरंतर की गई और 85 वर्ष की साधना के बाद क्रश्न का आगमन इसका रहते बड़ी साधना करो लंबे समय तक साधना गोपनिय साधना निरंतर साधन करो और किसी एक चीज़ का प्रकाशन हो तो आपको डर भी लगता है साधना के प्रकाशन से आपको डर नहीं लगता आपकी उधारता विनंबृता पूजा पाठ दान यह पता लग जाये लोगों को तो आपका मान कितना मान होगा आपका आपकी साधना गोपनियर है आपकी साधना का प्रकाशन नहो कि आप जब करते हैं धियान लगाते हैं दूसरों की दरिदरता और उनके अभाव छीनते हैं नजाने कि इतने जो असहाय हैं उन्हें उच्छी तवसर प्रदान करते हैं जो सब प्रकार से हीन प्राणी हैं उसमें स्वतंतरता स्वाभिमान स्वावलंबी ऐसी उच्चसतर भावनाया आप जगाते हैं यह किसी को पता ना लगए और अगर यह पता लग गया कि जो दरिद्र हैं दीन हैं उपेक्षित हैं पीडित हैं प्रतारित हैं दलित हैं सब प् गोपनिय रहे साधना का पता न लगये और साधना का प्रकाशन हो गया बड़ादर मिलेगा बहुत आधर मिलेगा लेकि एक चीजे से हम चुपाते रहते उसका प्रकाशन हम नहीं चाहते वह हमारे पाप मुँए हमारी दुरूबलता हम हमारे दुर्गुन वह हमारी विस्या सक्ति वह सब चीज है कुछ ऐसी एक हमारे भीतर में मांसिक दुरूबलता चित्च की दुरूबलता इंद्रियों की दुरूबलता उसे हम छपाते हैं उसे हम प्रगट नहीं होने देते हम अपनी एंदर्ग दुरूबलता के प्रकाशन क प्रती बड़े भैभीत रहते हैं कि हमारी दुर बलता हैं दूसरों को पता लग गई अनादर हो जाएगा अप्याश हो जाएगा किरती भंग हो जाएगी मान भंग हो जाएगा समूची परिजनों में और अपने मित्रों में बंदू-बंधवों में लगोता पैदा हो नोइए लिए ंगे तो जीवन वरुएकती एक चीज छुपाता रहता है वह अपने पाप और जिन्दगी भर एक चीज बताता रहता है और वो अपने शुष्भकरनूं उन्हें तो उसी समय कैश करना चाहता है उसी समय बताना चाहता है तो साधन को छुपाईए उसे पका किजिए पकाईए अच्छे कारी करो भूल जाओ नेकी कर दरिया में डाल